अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सिर्फ चंद लम्हे और कई मंजिलें, इमारतें, घर जमीन बोस हो गए। चारों तरफ चीखों पुकार, लेकिन एक डर सुना देने वाली पानी की दहाड़ और बर्बादी का ऐसा मंजर जिसे देखकर रूह तक कांप उठे। दोस्तों, पहले तो आप ये बताएं कि आपके ख्याल में क्या पाकिस्तान और भारत की सरकार माहौलियाती तबाही को रोकने में संजीदा है? क्या हम सबको इनफरादी तौर पर कोई किरदार अदा करना चाहिए? इस बारे में आपकी क्या राय है? कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, ये लॉलीवुड, बॉलीवुड या हॉलीवुड की कोई फिल्म का मंजर नहीं, बल्कि भारत की रियासत उत्तराखंड और पाकिस्तान के शुमाली इलाकों की असल कहानी है, जहां हालिया सैलाबी रेलों ने वो तबाही मचा दी जिसे बरसों याद रखा जाएगा। सवाल ये है कि ये सैलाब आखिर बार बार क्यों आते हैं? क्या सिर्फ बारिशें ही जिम्मेदार हैं इन सैलाबों की, या कुछ और वजह है? भारतीय सरकार और पाकिस्तानी सरकार की इसमें नाकामी कितनी है? ये बादल का फटना यानी क्लाउड बर्स्ट क्या होता है? और सबसे अहम सवाल कि तरक्की पजीर मुल्कों ने अगर इस पर यानी क्लाइमेट चेंज को सीरियस ना लिया तो पता नहीं अगली तबाही कहाँ होगी। दोस्तों, भारत की रियासत उत्तराखंड के लिए कयामत का मंजर था जब ये लैंड स्लाइडिंग हुई। जलजला नहीं आया, लेकिन जमीन लरज उठी, बादल फटे, बारिश इतनी तेज थी कि सिर्फ चंद घंटों में ही 1 महीने के बराबर ये बारिश बरसी। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि किस तरह लैंडस्लाइडिंग की वजह से पूरी की पूरी बस्ती चंद ही लम्हों में मलिया मेट हो गई। मामा चलेगा सेफ जगह। मामा के लिए फोन करना। मामा चलेगा। इस लैंडस्लाइडिंग में 35 से 40 लोग जान की बाजी हार गए। 100 से भी ज्यादा लोग लापता हैं, जिनमें भारतीय आर्मी के एहलकार भी शामिल हैं। जिस जगह ये लैंडस्लाइडिंग हुई, यहाँ पर तकरीबन 36 लाख लोग इस लैंडस्लाइडिंग से मुतासिर हुए। दर्जनों घर, होटल, स्कूल, इमारतें, यहाँ तक के मंदिर भी मुकम्मल तबाह हो गए। लोगों का कहना है कि पहली लहर बहुत ही खौफनाक थी। आंखों के सामने सैलाब में होटल बह गए थे, चीखें गूंज रही थीं, लेकिन कोई बचाने वाला नहीं था। कई मंजिला बिल्डिंगें लम्हों में ज़मीन बोस हो गईं। कई लोगों की गाड़ियां पानी में बहती हुई नजर आ रही थीं। इमदादी कारकुनों की रिपोर्ट में ये कार्रवाइयाँ सब कुछ वो लम्हे हैं जिसने सोशल मीडिया पर वावेला मचा दिया। दोस्तों, पहले तो ये समझते हैं कि बादल फटना यानी क्लाउड बर्स्ट क्या होता है। बादल फटने को आसान जबान में यूँ समझा जा सकता है कि मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के मुताबिक अगर किसी छोटे इलाके में 1 से 10 किलोमीटर के अंदर 1 घंटे में 10 सेंटीमीटर या इससे ज़्यादा बारिश होती है तो इस वाक़े को बादल का फटना कहा जाता है। बाज़ जगह पर 1 से ज़्यादा बादल फट सकते हैं। ऐसे में जान और माल का बहुत ही ज़्यादा नुकसान होता है, जैसा कि इंडिया में 2013 में उत्तराखंड में हुआ था। लेकिन शदीद बारिश के हर वाक़े को बादल फटना नहीं कहा जाता। यहाँ ये समझने की भी ज़रूरत है कि सिर्फ 1 घंटे में 10 सेंटीमीटर की तेज़ बारिश से ज़्यादा नुकसान नहीं होता, लेकिन अगर करीब ही कोई दरिया या झील हो, वो अचानक ज़्यादा पानी से भर जाए तो करीबी रिहायशी इलाकों में ज़्यादा नुकसान होता है। जैसा कि 2021 में इंडिया की रियासत उत्तराखंड यानी इसी जगह पर सैलाब में पहाड़ से लटका हुआ ग्लेशियर जो टूटकर डैम को भी अपने साथ बहाकर ले गया था, उस टाइम भी इंडिया की शुमाली रियासत उत्तराखंड में एक तबाहकुन सैलाब से 32 लोग जान की बाजी हार गए थे और इसी से कई मजदूर जेर ज़मीन सुरंग में फंस कर रह गए थे। 2013 में भी उत्तराखंड में सैलाब ने तबाही मचा दी थी, जिसमें 150 से ज़्यादा लोग हलाक हो गए थे, जबकि सैकड़ों लोग लापता हो गए थे। 2013 के सैलाब में उत्तराखंड के अंदर 500 से ज़्यादा इमारतें, घर, होटल मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई थीं। दोस्तों, जब दरिया किनारे होटल, घर या कोई और चीज़ बनाई जाएगी तो यकीनन जब सैलाब बड़े पैमाने पर आता है तो बुरी तरह हर चीज़ को
तहस नहस कर देता है, जिससे जानी और माली दोनों नुकसान होते हैं। इस बात पर कुदरत पर इल्ज़ाम ठहराना ठीक नहीं है, ये इंसान की अपनी खुद की गलतियां होती हैं। दोस्तों 2025 में आने वाले धराली गांव में इस खतरनाक सैलाब को जिन लोगों ने अपनी आंखों के सामने देखा, इनका कहना है कि इनकी आंखों के सामने से बहुत से होटल बह गए थे, सब कुछ एक साथ बह गए थे। जो पहली लहर आई वो बहुत ही शदीद और खौफनाक थी, जो कि आपने भी वीडियोस में देखी होंगी। उसके बाद भी 10, 15 या 20 मिनट बाद एक छोटी छोटी मजीद लहरें आ रही थीं और वो भी होटलों को बहाकर ले जा रही थीं। जबकि यहाँ के लोगों का कहना है कि सरकार की तरफ से हमें कोई वार्निंग नहीं दी गई, स्कूल की छुट्टियां भी नहीं थीं, किसी को कोई खबर ही नहीं थी कि इतना बड़ा हादसा होने वाला है। ये वाकया दोपहर को पेश आया जब हम छत पर गए हुए थे। वहाँ सब कुछ साफ नज़र आ रहा था, जैसे कुछ बचा ही ना हो। गांव के ज़्यादातर लोग पूजा में हिस्सा लेने की तैयारी कर रहे थे। 4 अगस्त की रात और 5 अगस्त की सुबह भी पूजा ही हो रही थी। इनका कहना है कि शुक्र है कि ये वाकया 4 अगस्त की रात को नहीं हुआ, क्योंकि उस टाइम पूरा गांव पूजा में शरीक था। सब लोग अपने अपने कामों में मसरूफ थे, कोई नहीं जानता था कि इतना बड़ा सान्या होने वाला है। दोस्तों धराली गांव चीन की सरहद के करीब वाक़या है और ये जगह हर्षल वादी के करीब है। क्लिप केदार यहाँ का मकामी मंदिर है, जहाँ हिंदू बिरादरी जियारत को आते हैं। दोस्तों भारत की रियासत उत्तराखंड ही नहीं बल्कि पाकिस्तान के शुमाली इलाके जैसे गिलगित बिल्तिस्तान, बाबूसर टॉप, सवात और चित्राल भी बारिशों और सैलाब की वजह से शदीद मुतासिर हुए। अब बार बार आने वाले सैलाब की असल वजह क्या है? क्या ये बारिशों की वजह से सैलाब का होना है? तो इसका जवाब है नहीं। इस टाइम दुनिया में टेम्परेचर में इजाफा होता जा रहा है। बर्फानी ग्लेशियर्स का तेजी से पिघलना, मॉनसून सीजन हमेशा जून जुलाई में ही आते थे, लेकिन अब इनका टाइम पीरियड भी चेंज हो गया है। दोस्तों भारत और पाकिस्तान में जो बड़े पैमाने पर सैलाब की वजह से तबाही हो रही है वो पहाड़ी सिलसिलों पर है, चाहे वो भारत हो या पाकिस्तान। इनमें दरियाओं के चारों तरफ गैर कानूनी तामीरात का होना है। दूसरा, यहाँ पर निकासी आपका नाकिस निज़ाम भी इसमें शामिल है। यहाँ से छोटी बड़ी नहरें दरिया गुजर रहे हैं। वहाँ पर लोगों का होटल बनाना, घर बनाना, रेस्टोरेंट बनाना शामिल है। पैसे कमाने की खातिर लोगों की जानों को दांव पर लगाना, ये वो काम है जिस पर हमारे हुक्मरानों को अपनी आंखें खुली रखनी चाहिए। और इन रास्तों पर जो लोग होटल या घर या रेस्टोरेंट बना रहे हैं, इस पर सरकार को एक्शन लेना चाहिए ताकि लोगों की जान और माल की हिफाजत यकीनी बनाई जा सके। मगर अफसोस कि हमारे हुक्मरान ये निज़ाम बेहतर करने में नाकाम है। जब अगर कोई इस तरह का सान्या हो जाता है तो इमदादी इदारों की तरफ से भी काफ़ी ताख़ीर होती है, जैसा कि सवात में होने वाले हादसे में। इमदादी कार्रवाई के लिए गवर्नमेंट का ना पहुंचना, जो कि एक शर्म की बात है। नदी नालों की सफाई का भी ना होना। सरकार बड़ी बड़ी बातें तो करती है, लेकिन जब अमल का वक्त आता है तो वहां गवर्नमेंट नज़र ही नहीं आती। दोस्तों असल सवाल तो यह है कि उत्तराखंड ही क्यों बार बार बारिशों और सैलाब से मुतासिर होता है। असल में उत्तराखंड हिमालय खित्ते में वाक़ है, जहां जियोग्राफिकल तौर पे अगर देखा जाए तो ये जगह इंतहाई हसास है। ये वो सिलसिला है जहां पर लैंडस्लाइडिंग का अमल तेज होता है, यानी लैंडस्लाइडिंग का खदशा ज्यादा रहता है। साथ में यहाँ पर जंगलात की कटाई भी शामिल है। फिर बड़े बड़े डैमों और पन बिजली जैसे मंसूबों ने कुदरती तवाज़ुन को बिगाड़ के रख दिया है। मिसाल के तौर पर 2013 का केदारनाथ सैलाब, जिसमें सैकड़ों से ज्यादा लोग हलाक हो गए थे, वो भी इसी इलाके में हुआ था। अगर हुकूमत की बात की जाए तो भारत सरकार कहीं पे नजर नहीं आती, क्योंकि मोदी हुकूमत की तमाम तर तवज्जो इलेक्शन पर होती है। माहौलियाती माहिरीन की वार्निंग को भी नज़रअंदाज करना होता है। सैलाब से पहले निकासी आपकी तैयारी ना करना, मुतासरा इलाकों के लिए नाकाफ़ी इमदाद, ये वो सब काम है जिससे ज़्यादातर नुकसान हुआ। पाकिस्तान में भी NDM और सूबाई हुकूमतों का रद्द-ए-अमल इंतहाई सुस्त होता है। जो मकामी हुकूमतें हैं वो बिल्कुल भी एक्टिव नहीं रहती। पाकिस्तान में भी इमरजेंसी प्लानिंग सिर्फ कागज़ों में ही रहता है। अब इसकी मिसाल 2022 के सैलाब से ही ले लें कि अभी तक पाकिस्तानी हुकूमत ने 2022 के सैलाब से कोई सबक ही नहीं सीखा, जबकि लोगों का ये कहना होता है कि हमने वोट सैलाब में डूबने के लिए नहीं दिए थे। दोस्तों हमें और हमारी हुकूमतों को भी इन आने वाली तबाही से बचने के लिए कुछ माहौलियाती पॉलिसीज़ को अपनाना होगा, जिन पर जंगलात की कटाई पर पाबंदी लगानी होगी, कुदरती आबी गुजरगाहों को बहाल करना होगा, निकासी आपका जदीद सिस्टम अपनाना होगा, फ्लड जोन में तामीरात पर पाबंदी लगानी होगी। मिसाल के तौर पर रेस्टोरेंट, घर, शॉपिंग मॉल, दुकानें, इन तमाम चीज़ों को बनाने पर पाबंदी लगानी चाहिए।
जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होना चाहिए। सैटेलाइट डेटा से आने वाली तबाही के बारे में पहले ही लोगों को पेशगी खबर दे देनी चाहिए। दोस्तों, भारत और पाकिस्तान को मुश्तरका हिकमत अमली बनाना होगी। दरियाओं और ग्लेशियर पर मुश्तरका डेटाबेस शेयर करने होंगे। लोगों को तालीमी इदारों में माहौलियाती तालीम देनी होगी। कम्युनिटी बेस्ड ट्रेनिंग भी देनी होगी। सैलाब सिर्फ पानी नहीं होता, ये जिंदगी के हर रंग को बहा कर ले जाता है। पड़ोसी मुल्कों में बहने वाला पानी हमें याद दिलाता है कि कुदरती आफात के आगे हम सब एक जैसे बेबस हैं, लेकिन इस बेबसी को हम मुस्तकिल हकीकत नहीं बनने दे सकते। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर दें ताकि आपको ऐसी और मालूमाती वीडियो मिलती रहें। अपना और अपने करीबी दोस्तों का बहुत ख्याल रखें।